हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए सैमसंग का मोबाइल फ़ोन। ये जो बैटरी कनेक्टर आप देख रहे हैं रिप्लेस करना है। और मैं आपको दिखाता हूँ दूसरी साइड में ये डिस्प्ले लगा हुआ है। ये डिस्प्ले आपको जैसे दिखाई दे रहा होगा, ये बैटरी कनेक्टर है। तो बिना डिस्प्ले को हटाए किस तरीके से हम बैटरी कनेक्टर को चेंज करेंगे, तो देखते रहिए आप मेरे साथ इस वीडियो में। उसको बोलो भाई। सर जी आराम से खींचना, तेज से मत खींचना। स्टेपलर मिल गया था आपको? तो ये देखिए गाइस, ये बैटरी कनेक्टर को रिमूव कर लिया है हमने। तो चलिए गाइस, ये जैक है, चार्जिंग जैक, बैटरी कनेक्टर, इसको हम अब आयरन के द्वारा, केवल बिना हॉट एयर गन की हेल्प से आयरन से हम इसको प्लेस करते हैं। तो देखिए आप, चलिए अब चेक करते हैं इसकी बैटरी। ये देखिए सेट ऑन हो गया है। तो पीछे इसके डिस्प्ले था और बैक साइड में बैटरी कनेक्टर। तो बैटरी कनेक्टर हमने रिमूव किया है बिना डिस्प्ले हटाए, और उसके बाद दूसरा प्लेस किया है, और ये सेट की कंडीशन देखिए, ऑन कंडीशन। तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।